टेक्नीशियन चेक कर रहा है कि लेथ मशीन ऑटो फीड में कैसे चल रहा है। It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing, that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. अभी ग्राहक हमारे टेक्नीशियन को पूछ रहे हैं कि बंका लेथ मशीन के अलावा और क्या क्या प्रोडक्ट बना रहा है, और राकेश भाई उन्हें बता रहे हैं कि हाइड्रोलिक प्रेस, बैंड शो मशीन, मिलिंग मशीन, ड्रिल मशीन इत्यादि बंका मशीन में बनते हैं। राकेश भाई मशीन के ऊपर जॉब लगाकर चेक करना चाहते हैं।